तो हेलो दोस्तों, नमस्कार। इस वीडियो में आप सभी को स्वागत है दोस्तों। खाने में है आंवला का खट्टा खट्टा बना हुआ है चीनी देके, और दोस्तों उखड़ा और मिर्ची और नींबू है। तो दोस्तों चलिए खाना शुरू करते हैं। आंवला खट्टा कौन लगता है? भल लगता है एकदम आई बाबू है नहीं बाबू आई बाबू आई आई
स्कूल जावा दिन कौन अच्छा